प्यारे बच्चों देखो, लक्स सोप को हिंदी में लक्स साबुन कहते हैं। ये शरीर को साफ और खुशबूदार बनाता है। ये है लक्स साबुन। प्यारे बच्चों देखो, डव सोप को हिंदी में डव साबुन कहते हैं। ये त्वचा को मुलायम बनाता है। ये है डव साबुन। प्यारे बच्चों देखो, लाइफ बॉय सोप को हिंदी में लाइफ बॉय साबुन कहते हैं। ये कीटाणुओं से बचाता है। ये है लाइफ बॉय साबुन। प्यारे बच्चों देखो, पियर्स सोप को हिंदी में पियर्स साबुन कहते हैं। ये पारदर्शी और हल्का होता है। ये है पियर्स साबुन। प्यारे बच्चों देखो, डेटॉल सोप को हिंदी में डिटॉल साबुन कहते हैं। ये बैक्टीरिया से सुरक्षा करता है। ये है डिटॉल साबुन। प्यारे बच्चों देखो, संटूर सोप को हिंदी में सैंटूर साबुन कहते हैं। ये त्वचा को निखारता है। ये है सैंटूर साबुन। प्यारे बच्चों देखो, सिंथोल सोप को हिंदी में सिंथोल साबुन कहते हैं। ये ताजगी देता है। ये है सिंथोल साबुन। प्यारे बच्चों देखो, मेडिमिक्स सोप को हिंदी में मेडिमिक्स साबुन कहते हैं। ये हर्बल साबुन होता है। ये है मेडिमिक्स साबुन। प्यारे बच्चों देखो, हमाम सोप को हिंदी में हमाम साबुन कहते हैं। ये त्वचा की सुरक्षा करता है। ये है हमाम साबुन। प्यारे बच्चों देखो, रेक्सोना सोप को हिंदी में रेक्सोना साबुन कहते हैं। ये पसीने की बदबू कम करता है। ये है रेक्सोना साबुन। प्यारे बच्चों देखो, गोदरेज नंबर 1 सोप को हिंदी में गोदरेज नंबर 1 साबुन कहते हैं। ये त्वचा को साफ रखता है। साबुन। प्यारे बच्चों देखो, मैसूर सैंडल सोप को हिंदी में मैसूर सैंडल साबुन कहते हैं। इसमें चंदन की खुशबू होती है। ये है मैसूर सैंडल साबुन। प्यारे बच्चों देखो, हिमालय सोप को हिंदी में हिमालय साबुन कहते हैं। यह प्राकृतिक तत्वों से बना होता है। ये है हिमालय साबुन। प्यारे बच्चों देखो, पतंजलि सोप को हिंदी में पतंजलि साबुन कहते हैं। यह आयुर्वेदिक होता है। ये है पतंजलि साबुन। प्यारे बच्चों देखो, वीवल सोप को हिंदी में विवेल साबुन कहते हैं। ये त्वचा को पोषण देता है। ये है विवेल साबुन। प्यारे बच्चों देखो, फियामा सोप को हिंदी में फियामा साबुन कहते हैं। ये खुशबूदार और मुलायम होता है। ये है फियामा साबुन। प्यारे बच्चों देखो, निरमा सोप को हिंदी में निरमा साबुन कहते हैं। ये सस्ता और अच्छा होता है। ये है निरमा साबुन। प्यारे बच्चों देखो, पार्क एवेन्यू सोप को हिंदी में पार्क एवेन्यू साबुन कहते हैं। ये अच्छी खुशबू देता है। पार्क एवेन्यू साबुन। प्यारे बच्चों देखो, यार्डली सोप को हिंदी में यार्डले साबुन कहते हैं। ये प्रीमियम साबुन होता है। ये है यार्डले साबुन। प्यारे बच्चों देखो, कमे सोप को हिंदी में कैमाय साबुन कहते हैं। ये त्वचा को मुलायम बनाता है। ये है कैमाय साबुन। बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।